इजराइल के जंगलों में भयानक आग लग गई है। इस तरह की तीव्र आग के कारण पूरे रिहायशी शहर की हवा भी गर्मी से भर गई है। यह आग इतनी तेज है जैसे लावा फैल रहा हो और जो कुछ भी रास्ते में आ रहा है उसे जलाकर राख कर दे रहा है। घर, फसलें और बेघर लोग इस आग की चपेट में आ चुके हैं, जिससे उनका जीना मुश्किल हो गया है। अगर इस आग पर जल्द काबू नहीं पाया गया तो पूरे क्षेत्र का पारिस्थितिकी तंत्र और वन्य जीवन बुरी तरह प्रभावित हो सकता है। जहां एक तरफ लोग अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ हवा में आग की लपटें भर चुकी हैं। ये एक खौफनाक मंजर है जो हर किसी को झकझोर कर रख देता है।